एक छोटे से गांव के बीचों बीच एक पुराना कुआं था। पूरा गांव उसे श्रापित कुआं के नाम से जानता था। दिन के समय भी कोई उसके पास जाने की हिम्मत नहीं करता था। कहते थे रात को उसमें से रूह की चीख सुनाई देती थी। गांव के बुजुर्ग बचपन से एक कहानी सुनाते आए थे कि 50 साल पहले एक नवविवाहित दुल्हन को इस कुआं में धक्का देकर मार दिया गया था। उसका लाश कभी नहीं मिली, बस लहू से भरा पानी और एक छाया जो हमेशा कुआं के पास घूमती रहती थी। शहर से एक लड़का रवि अपनी दादी के गांव आया था। उसे सुना था कि कुआं के अंदर एक पुराना खजाना छुपा है। उसने सोचा ये सिर्फ अफवाह है और डिसाइड किया कि वो सच पता करेगा। रवि ने दिन के समय कुआं देखा। पानी का रंग काला था, जैसे अंधेरा समुद्र में उतर आया हो। उसने एक पत्थर अंदर फेंका, लेकिन आवाज डूब गई। कोई छपक, कोई गूंज नहीं। गांव के एक बूढ़े बाबा ने उसे रोका, बेटा कुआं के पास भी मत जाना, वहां मौत अपने आप चली आती है। लेकिन रवि ने हंसी उड़ाई, बाबा मैं शहर का लड़का हूं, इन अफवाहों से नहीं डरता। रात को रवि चुपके से टॉर्च लेकर कुआं के पास गया। ठंडी हवा चल रही थी और एक अजीब सी बदबू आ रही थी। अचानक पानी के अंदर से हल्की सी हंसी की आवाज आई, एक औरत की हंसी। रवि ने टॉर्च नीचे किया और देखा कि पानी की सतह से एक सफेद हड्डी जैसे हाथ बाहर निकलकर हिल रहा था, जैसे उससे बुलाने की कोशिश कर रहा हो। उसका दिल तेज धड़कने लगा, पर क्यूरियोसिटी ने उसे रोकने नहीं दिया। कुआं के पानी में उसने अपना अक्स देखा, पर वो अक्स उसके चेहरे की जगह एक सड़ी हुई औरत का था। लाल आंखें, टेढ़ी मुस्कान और गले में शादी का हार। अक्स ने उससे आंख मारी और हवा और भी सर्द हो गई। अचानक पानी के अंदर से एक जोर का झटका आया और रवि का हाथ किसी ने कस के पकड़ लिया। उसने चिल्लाकर छुड़ाने की कोशिश की, पर वो ताकत इंसानी नहीं थी। एक पल में वो कुआं में खींचा गया। गांव वाले ने रात के अंधेरे में एक जोर की चीख सुनी, जो कुछ सेकंड बाद हल्की हंसी में बदल गई। फिर सब कुछ शांत हो गया। अगली सुबह गांव वाले कुआं के पास गए, पर रवि का कोई पता नहीं चला। सिर्फ पानी में एक नया अक्स था, रवि का चेहरा, लेकिन लाल आंखों के साथ। बुजुर्ग बाबा ने धीरे से कहा, कुआं एक और रूह ले चुका है और अब ये कभी नहीं रुकेगा। गांव वाले चुपचाप वहां से चले गए और कुआं अपने अंधेरे राज के साथ फिर शांत हो गया, अगले शिकार का इंतजार करता हुआ।